आज हम आपको जानकारी देंगे अर्डूसी के पत्ते की। देखिए ये अर्डूसी है, इस प्लांट को अर्डूसी बोलते हैं। और इसके ऊपर की स्किन देखिए, इस पत्ते की थोड़ी सी रफ होती है। इसके हरे हरे फूल होते हैं। ये देखिए ये इसका प्लांट है। अब ये कौन से काम में आएगा मैं आपको बताती हूँ। ये हमारे कफ कोल्ड काली खांसी होती है, इसमें इस पत्ते का बहुत सा उपयोग होता है। इस पत्ते को पीसकर इसका रस बनाकर इसमें शहद मिलाकर सुबह शाम गाढ़ा बना के आधा कप पीने से काली खांसी कफ सब गायब हो जाता है। अगर ज़्यादा बेहतर रिज़ल्ट चाहिए तो ये है राम तुलसी। इस राम तुलसी के पत्ते और ये अर्डूसी के पत्ते दोनों के मिक्स करके उसका रस बना के शहद में मिलाने से बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट काली खांसी में मिलता है। अब देखिए कि बच्चों को भी बहुत ज़्यादा खांसी हो जाती है तो एंटीबायोटिक्स अलाउड नहीं होती है, तो इसका ये सफ़ेद फूल होता है। इस फूल और ये पत्ते दोनों को पीसकर उसमें शहद मिलाने से बच्चे को सुबह शाम चटाने से बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। ये जानकारी मैं अपने तजुर्बे से आपको दे रही हूँ। ये औषध बाग है, एलोवेरा भी है। हमारे जीवन में आयुर्वेद बहुत मायने रखता है। अगर आपको मेरा ये नॉलेज, मेरी ये चैनल अच्छी लगे, ये नॉलेज अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिए। धन्यवाद। जय साईं।